ತಥಾಚ ಸತಿ ಅನ್ಯೋನ್ಯಸ್ಮಿನ್ ನಿರ್ವಿಶೇಷಣೆ ಜಗದೇವ ಪ್ರವಿಷ್ಟಮಿತಿ ಸಂಸರ್ಗ ಭಾವತ್ವೇನ ವಿವಕ್ಷಿತಸ್ಯ ಜಗದ ಆತ್ಮತಾಯಾಂ ಸಿದ್ಧ್ಯಂತ್ಯಾಂ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಆತ್ಮತಾಪಿ ಸ್ಯಾದಿತಿ ವ್ಯರ್ಥೋ ವಿಶೇಷಣ ಪ್ರಯಾಸೋ ಹಾಸಯೈತಿ ಸ ವಿಶೇಷಣೆ ಅಪಿ ಅವಿಶೇಷಣವತ್ ಪ್ರಸಂಗ ಇದೆ ಮಹದ್ ಕೌತುಕಂ ದೇಖಿಯೆ ತಥಾಚ ಸತಿ ಆಪ್ಕೆ ಕೆ ಅನುಸಾರ ದಿನ ಚಲತೆ ಜೋ ಅಭಾವ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಪ್ರತಿಯೋಗಿ ನ ಹೋ ವಹ ಜೋ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಪೆಲೆ ಬೋಲ್ ರಾ ಥಾ ಅಬ್ ಸಂಸರ್ಗ ಹಟಾ ದಿಯಾ ಜೋ ಅಭಾವ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಪ್ರತಿಯೋಗಿಕ ನಹಿ ಹೈ ವಹ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಹೈ ವಹ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕಿ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಸಿದ್ಧಾಂತಿ ಕರ್ ರೇ ಕಿ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಪ್ರತಿಯೋಗಿಕ ಅಭಾವ ನಹಿ ಐಸಾ ಜೋ ಅಭಾವ ಮನೆ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ನಹಿ ಹೈ ಐಸಾ ನಹಿ ಯೇ ತೋ ಗಾನಾ ಹುವಾ ಅಥವಾ ಕ್ಯಾ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ವಹ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ರೂಪ ಘಟಾಭಾವ ನಹಿ ಹೈ ಘಟಾಭಾವ ನಹಿ ಐಸಾ ಜೋ ಅಭಾವ ಕಹೋ ತೋ ಕ್ಯಾ ಹೋಗಾ ಘಟ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ವಹ ಇದರ ಸೇ ಯಹಾಂ ಪರ್ ಭೀ ಆಪ್ ಲೇಂಗೇ ತೋ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ ಹೋ ಗಯಾ ಔರ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಸರ ಜಗತ್ ಹೈ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ ಪೂರ ಜಗತ್ತಾಗ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಅಂತರ್ಗತ ತುಮಾರ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಭೀ ಉಸಿ ಮೇ ಆ ಗಯಾ ಕೋಯಿ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಕಹನಾ ಹುವಾ ಆಪ್ಕಾ ಆಪ್ ನಾಮ ರಖ ರೇ ಹೋ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಔರ್ ಹೋ ಗಯಾ ವಹ ಭಾವ ಪೂರ ಜಗತ್ ರೂಪ ಹೋ ಗಯಾ ಇದೆ ತಥಾಚ ಸತಿ ಅನ್ಯೋನ್ಯಸ್ಮಿನ್ ನಿರ್ವಿಶೇಷಣೆ ಇಸ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯಸ್ಮಿನ್ ಮೇ ಕೋಯಿ ವಿಶೇಷಣ ಇದನ್ನು ನಹಿ ದೇ ರೇ ಹೋ ಆಪ್ ತೋ ಕ್ಯಾ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ನಿರ್ವಿಶೇಷಣೆ ಜಗದೇವ ಪ್ರವಿಷ್ಟ ಉಸ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಕೇಂದ್ರ ಕ್ಯಾ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಪೂರ ಜಗತಿ ಪ್ರವಿಷ್ಟ ಹೋ ಗಯಾ ಕಿ ಸಾರಾ ಜಗತ್ಗೆ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ ಬಹುಟ್ ಜಗತ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಪಂಚ ಹಮ್ಲೋ ಪಂಚಭೂತಾತ್ಮಕ ಬೋಲ್ತದೆ ನೀ ಎ ಕೇವಲ ಜಲ ಏನ ಅವ ಜಲ ಭೀ ಪಂಚಭೂತಾತ್ಮಕ ಎ ಮಿಟ್ಟಿ ಎ ಭೀ ಪಂಚಭೂತಾತ್ಮಕ ಕ್ಯೋಂಕಿ ಹಮ್ಲೋಕೆ ದೃಷ್ಟಿಕೋಣ ಮೇ ಪಂಚಕರಣ ರೊಕ್ಕಾ ಸೊ ಜೋ ಕುಚ್ ಭೀ ಹೋ ಪಂಚಭೂತಾತ್ಮಕ ಕಹಾ ಜಾತಾ ಇದರ ಸೇ ಯಾಪ್ರಿ ಜೋ ಕುಚ್ ಭೀ ಸಂಸಾರ ಮೇ ಹೋ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ ಕಹ ಸಕ್ತಾ ಹೂ ಸೊ ಜಗತ್ ಉಸೆ ಪ್ರವಿಷ್ಟ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಇದೆ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವತ್ವನ ವಿವಕ್ಷಿತಸ್ಯ ಜೋ ಸಂಸರ್ಗ ಭಾವತ್ವನ ಆಪ್ಗೆ ವಿವಕ್ಷಿತ ಪದಾರ್ಥ ಹೇ ಓ ಹೋ ಗ್ಯಾ ಜಗದಾತ್ಮತಾಯಾಮ್ ಸಿದ್ಧಿಂತ್ಯಾಮ್ ಜಗದ ರೂಪತಾ ಸಿದ್ಧ ಹೋ ಗಯಾ ತೋ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವಾತ್ಮತಾ ಅಪಿ ಸ್ಯಾತ್ ಜಗದಾಂತರ್ಗತಿ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಭೀ ಅದು ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ರೂಪ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಅಲಗ ನಹಿ ರಹ ಜಾಯೇಗಾ ಇತಿ ವ್ಯರ್ಥೋ ವಿಶೇಷಣ ಪ್ರಯಾಸೋ ಇಸ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಪ್ರತೀಕ ನಹಿ ಹೈ ಐಸಾ ಜೋ ಅಭಾವ ಹೈ ಎಸ್ ಅಭಾವಕ ವಿಶೇಷಣ ಇತನ ಜೋ ದಿಯಾ ವ್ಯರ್ಥ ಹೀ ಹೋ ಗಯಾ ಉಲ್ಟಾ ಫಸ ಗಯಾ ಕಿ ವಿಶೇಷಣ ದೇ ಕರ್ಗೆ ದೋಷ ದೂರ ಕರ್ನಾ ಚಾ ರಹೆ ಥೆ ಕಿ ಹಮನೆ ಸಂಸರ್ಗಸ್ಯ ಅಭಾವ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಕಹೋ ಗೇ ತೋ ಸಂಸರ್ಗ ಕಾ ಅಭಾವ ಸಬ್ಸೆ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಲೇ ಲೂಂಗಾ ತೋ ವ ಸ್ಮೃತಿಯಾದಿ ಚಲಾ ಜಾಯೇಗಾ ಸ್ಮೃತಿತ್ವ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಈ ತಿನ ಲಕ್ಷಣ ಸ್ಮೃತಿತ್ವ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ವಾಪನೆ ವಿಶೇಷಣ ದಿಯ ಇದು ಸ್ಮೃತಿ ಮೇ ಅತಿವ್ಯಾಪ್ತಿ ಹೋ ರೀ ತಾಮಸ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಪ್ರತಿಯೋಗಿಕ ಜೋ ನಹಿ ಹೈ ಐಸಾ ಜೋ ಅಭಾವ ವೋ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಹೈ ಇಸ್ ಸ್ಮೃತಿತ್ವ ಕಾ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಪ್ರತಿಯೋಗಿ ನಹಿ ಐಸಾ ಜೋ ಅಭಾವ ಕಾ ನಾಮ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಐಸಿ ಜೋ ವಿಶೇಷಣ ದೇ ಕರ್ಕೆ ಆ ಸ್ಮೃತಿತ್ವ ಸ್ಮೃತಿ ಮೇ ಅತಿವ್ಯಾಪ್ತಿ ಜೋ ಅವರು ಸುನಿವಾರಣ ಕರೆ ಪ್ರಯಾಸ ಜೋ ಕರೇ ವ್ಯರ್ಥ ಪ್ರಯಾಸ ಔರ್ ಉಲ್ಟಾ ಮಜಾಕ ಕ ಹೋ ಗಯಾ ಆಪ್ಕಿ ಹಸಿ ಕ ವಿಷಯ ಬನ್ ಗಯೇ ಕ್ಯೂಂಕಿ ಸಾರಾ ಜಗತ್ ಹೀ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಔರ್ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಭೀ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಭೀ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ ಅದು ಸಂಸರ್ಗ ಭಾವ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಮೇ ಭೇದಿ ಸಿದ್ಧನ ಯುವ ಐಸ ವಿಶೇಷಣ ದೇನ ವ್ಯರ್ಥ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಇತನಿ ಸವಿಶೇಷಣ ಮೇ ಜೋ ದೋಷ ತಾ ಅವಿಶೇಷಣ ದೇನೆ ಪರಿ ವಹಿ ರಹ ಗಯಾ ವಹಿ ಕ ವಹಿ ರಹ ಗಯಾ ಕಲಿಕೆ ಸ್ಮೃತಿ ಮೇ ಏಕ ಅತಿವ್ಯಾಪ್ತಿ ಹೋ ರೀ ತಬ್ ತೋ ಸಾರಾ ಜಗತ್ ಮೇ ಅತಿವ್ಯಾಪ್ತಿ ಹೋ ಗಯಾ ಇದು ಔರ್ ಬಡಾ ಇಸ ಮಹತ್ ಕೌತುಕ ಮಹಾನ್ ಆಶ್ಚರ್ಯ ಕಿ ಬಾತ್ ಹೈ ವಿಶೇಷಣ ದೇನೆ ಪರೋ ಪೆಲೆ ಜೋ ಥಾ ನಿರ್ವಿಶೇಷಣ ಸವಿಶೇಷಣ ಥಾ ವ ಸವಿಶೇಷಣ ಸೆ ಹಟಾ ಕರ್ಕೆ ದೂಸರಿ ದಿ ಅಪ್ನಿ ಇಸ್ ತರ ನಿರ್ವಿಶೇಷಣಾತ್ಮಕ ಕರ್ ದಿಯಾ ಅಭಾವ ಪೇ ತೋ ಉಸ್ ಅಭಾವ ಕ ಜೋ ನಿರ್ವಿಶೇಷಣ ಜೋ ಕರ್ನಾ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ ಹೋನೆ ಕ ಮತಲಬ್ ಕ್ಯಾ ನಿರ್ವಿಶೇಷಣ ಹೋ ಗಯಾ ಔರ್ ವ ಸವಿಶೇಷಣ ಮೇ ಜೋ ದೋಷ ಥಾ ಉಸ್ಕೋ ತೋ ನಿವೃತ್ತ ನಹಿ ಕರ್ ಪಾಯಾ ಉಲ್ಟಾ ನಿರ್ವಿಶೇಷಣ ಔರ್ ಅಧಿಕ ದೋಷ ಆ ಗಯಾ ಏನ್ ಕಾ ಕಾರಣ ಹೈ ಇದು ಅತ್ಯಂತ ಆಶ್ಚರ್ಯ ಯಾ ಹೈ ಕಿ ವಿಶೇಷಣ ದೇನೆ ಪರ್ ಜೋ ದೋಷ ಥಾ ವಿಶೇಷಣ ರಹಿತ ಮೇ ಉಸ್ಕೆ ಬರಾಬರ್ ಗ್ಯಾ ಉಸೆ ಅಧಿಕ ದೋಷ ಆ ಗಯಾ ತಬ್ ಪೂರ್ಪಕ್ಷಿ ಕಹತಾ ಹೈ ಮಹಾರಾಜ್ ಇದು ಆಪ್ಕೆ ಅನುಸಾರ ಹಮ್ ಚಲೆ ಕಿ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಪ್ರತಿಯೋಗಿಕನೆ ಐಸಾ ಜೋ ಅಭಾವ ಸಂಸರ್ಗ ಅಭಾವ ಬಾತ್ ನ ಮಾನ್ ಕರ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾತ್ಮಕ ಕಹ ದಿಯಾ ಆಪ್ನೆ ಇದು ಐಸಾ ಹೈ ಕೋಯಿ ಹಕ್ ಕಹ ದೇತಾ ಹೈ ಘಟಾ ಭಾವೋ ನ ಸ್ತಂಭ ಸ್ತಂಭ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಘಟಾ ಅಭಾವಾತ್ಮಕ ನಹಿ ಹೈ
अर्थ क्या हो जाएगा, औसतम घटात्मक हो जाएगा क्या? घटा भाव नहीं है स्तंभ, स्तंभ एक भाव रूप वस्तु है। अच्छा, घटा भाव रूप वस्तु नहीं है, इसे घटा भाव नहीं है यह स्तंभ, ऐसा कोई कह देता है, आपके अनुसार क्या हो जाएगा? घट स्तंभ रूप हो जाएगा। ये तो करे अन्योन्य अभाव नहीं है ऐसा जो अभाव का नाम संसर्ग अभाव ने कहा, तब आपने संसर्ग अन्योन्यात्मक हो जाएगा, अभाव अभाव उसका प्रकृति रूप हो जाएगा। से घटा भाव का अभाव स्तंभ है, अर्थात स्तंभ क्या हो जाएगा? घट रूप हो जाएगा, यह आपत्ति है। लेकिन ऐसा तो लोक में होता नहीं है। इसी प्रकार यहाँ पर भी अन्योन्यात्मक मत मानो, अन्योन्य प्रतीक नहीं, ऐसा जो अभाव है वो अन्योन्यात्मक नहीं है, किंतु वो अलग पदार्थ संसर्ग अभाव नाम के ऊपर लक्षण सिद्ध हो जाएगा। इसे पूर्व पक्षी शंका कर रहे, घटाभाव न भवति स्तंभ इत्युक्ते किम, स्तंभो घटात्मा विहितो भवति, फिर क्या आप बताओ घट जो है स्तंभ घट रूप हो जाएगा क्या? यही विधान हुआ यहाँ पर इस वाक्य से, आपको कहना पड़ेगा वेदांति को, नहीं भाई घट रूप नहीं है स्तंभ, स्पष्ट दिख रहा है स्तंभ अलग है घट अलग है। तत्कस्य हेतु हो तदा ही वह किस कारण से है बताओ, अलग यदि है तो किस कारण से है? ये घट और स्तंभ अलग है, घटाभाव अभाव घट रूप हो करते हुए भी घट स्तंभ रूप नहीं है, या स्तंभ घटात्म नहीं हुआ तो किस कारण से नहीं हुआ बताइए। जिस कारण से आप इन दोनों में भेद मान रहे हो, घट और स्तंभ में अभाव अभाव रूपा घट को स्तंभ से भिन्न मान रहे हो, वही कारण मैं बोल दूंगा ना, अन्योन्य अभाव अभाव संसर्ग अभाव में भिन्न है, अन्योन्यात्मक नहीं है। आप जो कारण प्रस्तुत हो वो कारण मैं स्वीकार लूंगा, उसी कारण से भेद सिद्ध हो जाएगा अन्योन्य अभाव संसर्ग अभाव में, ये पूर्व पक्षी चालाकी कर रहा है। तदा ही तथा स्यात् यदि घटा तद अभावश्च इत्येव जगत स्यात्, यदि घटात्मा स्तंभ हो जाएगा, मैंने स्तंभ घट रूप तब हो जाता यदि घट और स्तंभ के अलावा कोई जगत होता ही नहीं। यदि तथा ही तदा स्यात्, उस प्रकार मैंने स्तंभ घट रूप उस समय होता यदि घट तदभावश्च इत्येव, घट और इसका अभाव ये दो ही पदार्थ संसार में होता, कोई तीसरा ही नहीं। अच्छा, स्तंभ नाम का कोई है नहीं, घट है और घटाभाव दो ही पदार्थ है संसार में, कोई तीसरा पदार्थ है नहीं, ऐसे यदि कोई कहे तब होगा कि घटाभाव का अभाव घट रूप जो है वो स्तंभात्मक हो गया, घटाभाव भाव जो घट है वो पट रूप हो जाएगा, मैंने सारा संसार क्या है घटात्मक ही हो जाएंगे, क्योंकि घट और घटाभाव के अलावा पट मट आदि किसी भी संसार को मानते नहीं। ऐसे यदि कोई कहे तब वो बनेगा स्तंभ भी घटात्मक पट भी घटात्मक हो जाएगा, एना ऐसे तो कोई नहीं मानता, सब क्या मानते घट और घटाभाव से अलग बहुत कुछ संसार मान रहे, जगत को मान रहे, अतएव घट का भी स्तंभ नहीं हो सकता और स्तंभ का भी घट नहीं हो सकता। उन दोनों के बीच भेद का कारण क्या है? यदि घटाभाव अभावात्मक होते हुए भी वह स्तंभ घट रूप क्यों नहीं हुआ, कोई तो कारण है, कारण यही है उससे भिन्न वस्तु स्वीकृत है, घट और घटाव से भिन्न वस्तु स्वीकृत है। इसी प्रकार यहाँ पर भी कहो अन्योन्य भाव और अभाव, कि अन्योन्य प्रतियोगी का अभाव नहीं है, ऐसा आपने अन्योन्य अभाव का अभाव संसर्ग अभाव में लक्षण करा, तो वहाँ पर अभाव अभाव होने के बावजूद भी वो अन्योन्यात्मक नहीं रहेगा संसर्ग अभाव, किंतु भिन्न मानना पड़ेगा। उसके लिए भिन्न मानने के लिए क्या मानना पड़ेगा आपको? संसर्ग अभाव से अन्योन्य भाव नाम का पदार्थ अलग मानना पड़ेगा। इस प्रकार संसर्ग अभाव और अन्योन्य भाव में भेद सिद्ध हो जाएगा, ये पूर्व पक्ष का आशय है। यदा तो स्तंभादि रपि अपरा कुटिरस्ति, ये घट और घटाभाव से भिन्न स्तंभादि को आपने स्वीकार कर ही लिया, तदा कथम तथा स्याद, तब आपका जो कहा घटाभाव अभाव घटात्मक होता है ये सिद्धांत खंडित हो गया। कथम मैंने ऐसा कैसे हो सकता है कि घट कभी स्तंभात्मक नहीं होगा, स्तंभ कभी घटात्मक हो नहीं सकता। इति उक्त प्रसंग अनवकाश,
इसलिए आपने जो हम पर अन्योन्यात्मक हो गया, सारा जगदात्मक हो गया संसार का भाव, ये दोष आपने जो दिया ये प्रसक्ति ही नहीं होता। तब सिद्धांत के दम एवं ऐसा मत कहिए। यथा घट तद अभाभ्याम अन्य वस्त्रादिकमपि अस्ति, इस घट और घटाभाव से भिन्न वस्त्र बने पटादि सारा संसार बहुत कुछ है, अनंत पदार्थ है, कोटि वस्त्रादिकमपि अस्ति कोटि माने कोट्यंतर विद्यमान है, घट घटाभाव और स्तंभ आदि, इस प्रकार तीन कोटि में घट लो घटाभाव लो और सारा शेष जगत को तीसरे कोटि में हम मानते हैं, इसलिए वहाँ स्तंभ घटात्मक नहीं हुआ, घटाभाव घट होते हुए स्तंभ घटात्मक नहीं हुआ। अन्योन्य तदभावाभ्याम नान्य कोटि संभवति, लेकिन वैसा यहाँ नहीं है, अन्योन्य और अन्योन्य भाव माने अन्योन्य भावाभाव अन्योन्य, इस तरह से अन्योन्य और अन्योन्य भाव घट और घटाभाव से भिन्न जिस जगत था, ऐसे अन्योन्य और अन्य भाव से भिन्न कोई जगत मुझे दिखाओ, अन्योन्य भाव से भिन्न वस्तु अन्योन्य है, घटाभाव से जैसे घट अलग है, इन दोनों से तीसरी जगत भी थी, वैसे आप बताइए मुझे अन्योन्य भाव उसका प्रतियोगी जो अन्योन्य है, इन दोनों से भिन्न तीसरी कोई चीज है संसार में कि सारा जगत ही अन्योन्यात्मक है, वहाँ तो कोई तीसरी कोटि है ही नहीं। इसे तुम्हारा जो दृष्टांत है वह गलत हो गया, हम जो दृष्टांत दे रहे हैं अन्योन्य भाव का वह अन्योन्यात्मक जगत संसार भाव अन्योन्यात्मक हो जाए, जो कह रहा हूँ वह कोई तीसरी कोटि है ही नहीं, दो ही कोटि अन्योन्य और अन्योन्य भाव, उसके अलावा कुछ है नहीं जगत में, अतिरिक्त इन दो को छोड़ के कोई चीज़ दिखाओ मुझे जगत में। आप जो दृष्टांत ले रहे हो कैसे ले रहे हो, घट घटाभाव और स्तंभा यात्र जगत है वो दृष्टांत आपने लिया, से दृष्टांत और दृष्टांत विषम होने से पूर्वोक्त दोष निवृत्त नहीं हुआ। तदवाप्य नान्य कोटि संभवती निर्विशेष अन्योन्य मध्य जगत एव प्रवेशात, निर्विशेषण अन्योन्य के बीच में संपूर्ण जगत प्रविष्ट है, उस अन्योन्य के अंतर्गत सारा जगत है, इसे निर्विशेषण अन्योन्य कहना है। अन्योन्य घटपट नाम ले लिया तो तीसरा कोटि रहेगा, सविशेषण होगी ना अन्योन्य, घटपट नहीं पट घट नहीं है, ऐसे अन्योन्य हम ले लेते हैं, वहाँ सविशेष आपने ले लिया पर तो उससे भिन्न जगत रहेगा, लेकिन निर्विशेषण जो अन्योन्य आपने जो लक्षण में कोई सविशेषण नहीं दिया, क्योंकि हमने पहले दोष दे दिया था ना, यदि व्यक्ति विशेष में लोगे तो अन्य सारे अन्योन्य भाव क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएंगे, ये दोष दिया था हमने, इसे आप सविशेष नहीं ले सकते, निर्विशेष अन्योन्य भाव लेना पड़ेगा, निर्विशेष अन्योन्य भाव का अभाव क्या होगा, निर्विशेष अन्योन्य रूप होगा, निर्विशेष अन्योन्य कहने से पूरा जगत उसमें चला जाएगा, कुछ भी बचेगा नहीं। भाई किंचित कह दिया तो विशेष आ ही गया, आप नाम लो ना लो, किंचित शब्द का ही अर्थ क्या है, सविशेष खत्म हो गई, काम नहीं कर सकते, सविशेष आपने ले लिया तो वही दोष आ गया, उससे भिन्न जो कुछ भी है, किंचित से भिन्न जो भी है, किंचित से आप जिसको लक्षित कर रहे हैं उसे जो कुछ भी जगत है वह सब का सब लक्षण जाएगा नहीं वहाँ पर, फिर अभ्यप्ति वही रह गई, या तो उसको उच्छेद मानना पड़ेगा वह है नहीं संसार में, या वहाँ पर लक्षण नहीं जाना अभ्यप्ति हो जाएगा, बच नहीं सकते। तदात्मनोपि निषिद्धमानत्वे तन निषेधात्मके तदात्मनि जगत प्रवेशात, तब वो कह सकते हैं पूर्व पक्ष ऐसा है अन्योन्याभाव शब्द तादात्म्य अभाव की संज्ञा है, अन्योन्याभाव जो शब्द है तादात्म्य प्रतियोगिक अभाव की संज्ञा है, ये संसर्गाभाव संसर्ग प्रतियोगिक अभाव का संज्ञा है, वैसे ही अन्योन्याभाव क्या है तादात्म्य प्रतियोगिक अभाव का संज्ञा मानो, अब भिन्न हो जाएगा ना दोनों, प्रतियोगी भेदात अभाव भिन्न, वहाँ प्रतियोगी संसर्ग यहाँ प्रतियोगी तादात्म्य भिन्न हो जाएंगे, ये पूर्व पक्षी कहना चाह रहा है। तो अन्योन्य से अभाव इस अर्थ में यौगिक हम नहीं लेंगे, अन्योन्यस्य अन्योन्य क्या हो जाएगा निर्विशेष अन्योन्य जगत, जगत का अभाव ऐसा अर्थ हम नहीं करेंगे,
आप जो ले रहे हो अन्योन्यस्य भाव, और अन्योन्य क्या हो गया सारा जगत, जैसे घटस्य भाव उसका व्यभाव होने से घटात्मक होता है, इधर से आप अन्योन्यस्य भाव वो नहीं है ऐसा संसर्ग भाव कहने से वो अन्योन्यात्मक हो गया, ऐसे बार बार निर्विशेष अन्योन्य में जगत को घुसा करके दोष दे रहे हो, अब नहीं दे सकते कि अन्योन्यस्य भाव हमारा है नहीं, अन्योन्य रूढ़ है, और अन्योन्य भाव करते क्या है तादात प्रतियोगी का भाव, और संसर्ग भाव से इसलिए भिन्न है कि संसर्ग भाव है संसर्ग प्रतियोगिता का भाव, भिन्न हो गए ऐसे दोनों अभाव में भेदित कर लेंगे। एवं अन्योन्य भाव के निषेध का तात्पर्य क्या हो जाएगा, अन्योन्य में भी पर्यवसान न होगा, अन्योन्य भाव का जो निषेध है वो अन्योन्य में पर्यवसान नहीं होगा, कि अन्योन्य क्या है अन्योन्य भाव का प्रतियोगी नहीं है ना, अन्योन्य अन्योन्य भाव का प्रतियोगी नहीं रहा, क्या मैं अन्योन्य से अभाव अर्थ ले ही नहीं रहा हूँ, अन्योन्य भाव एक रूढ़ वस्तु है ठोस, उसका अभाव कहने से अब अन्योन्य को आप नहीं पकड़ सकते कि अन्योन्य अन्योन्य भाव का प्रतियोगी ही नहीं है, अन्य प्रतियोगी कौन है फिर तादात्म्य, प्रतियोगी कौन हो गया तादात्म्य, मैंने अन्योन्य भाव का अभाव कहने से तादात्म्य रूप हो जाएगा, ये दोष देंगे सिद्धांत तभी पकड़ेंगे उसको छोड़ेंगे नहीं, भाई अन्योन्य भाव का प्रतियोगी अन्योन्य नहीं है ये आपने कहा, क्योंकि आप अन्योन्यस्य भाव ऐसा यौगिक नहीं लेना चाहते, आप एक संज्ञा रे दी है अन्योन्य भाव नाम के एक नाम है, इसमें कोई समास नहीं है रूढ़ संज्ञा है, तब आपने पूछा इस रूढ़ संज्ञा का व्याख्या तो करो कोई लक्षण तो बताओ क्या है अन्योन्य भाव, तब आपने कहा तादात प्रतियोगिता अभाव अन्योन्य भाव, इस अन्योन्य भाव का अभाव करने से क्या अर्थ होगा तादात प्रतियोगिता का अभाव अभाव अर्थात तादात्म्य रूपम से तादात्म्य रूप हो जाएगा तब भी आपत्ति, कोई समझा रहे पहले पूर्व पक्ष कहा इसे अन्योन्य भाव के निषेध का अर्थ क्या हो जाएगा तदात्मनोपि निषिद्ध मानत्वे, तदात्मन तादात्म्य तादात्म्य प्रतियोगिता का अभाव ऐसे मान्य पुरो निषिद्ध मानत्वे तन निषेधात्मक तदात्मनि जगत प्रवेशात प्रवेशान, तब क्या होगा वो अन्योन्य में पर्यवसान नहीं हुआ जगत में प्रवेश नहीं होगा, किंतु वह तदात्मा क्या है उस तदात्मा में, तदात्मा में आपने प्रतियोगी कहा तदात्मा, तदात्मा क्या है जो अन्योन्य भाव की व्याख्या में तादात प्रतियोगिता अभाव अन्योन्य भाव अपने व्याख्या कर दी उसका अभाव का नाम संसर्ग है अभाव है ठीक है, लेकिन तादात प्रत्यय का अभाव के अभाव का नाम संसर्ग अभाव कह रहे हो हम उसका अर्थ लेंगे तादात प्रत्यय अभाव के अभाव का नाम तादात्म्य, उस तादात्म्य के पहले हमें अर्थ समझाओ क्या है वो तादात्म्य, वो संसर्ग अभाव से भिन्न कैसे है, मैंने तादात प्रत्योगिता अन्य अभाव का अभाव के तादात प्रत्यय अभाव क्या हो गया अन्य भाव उसका अभाव का नाम संसर्ग अभाव, तो तादात्म्य प्रतियोगिता का अभाव का अर्थ हो जाता है तादात्म्य, वो तादात्म्य क्या है भला संसर्ग अभाव से तादात्म्य भिन्न है ये कैसे निर्णय होगा, कैसे शब्द भेद होने से थोड़ा वस्तु भेद हो जाएगा नहीं है, को कहते तदेव आत्मा अस्ति तदात्मा तस्य भाव तादात्म्यम, और तस्य क्या लेंगे दूसरा वस्तु को, हमेशा तस्य क्या लेते हैं दूसरा वस्तु, मैंने घट अन्योन्य भाव क्या है पट रूप है ना, घटा पटोना का मतलब घट अन्योन्य भाव पट रूप है, और घट क्या हो गया तदात्मा वह है प्रतियोगी जिसका, तदात्मा प्रतियोगिता का अभाव का नाम अन्योन्य भाव, मैंने घट घट अन्योन्य भाव का मतलब क्या है घट आत्मक अभाव का नाम घट अन्योन्य भाव, वो क्या है वो पट है, मैंने घट पट रूप हो गया तद्रूप हो गया ना तदात्मा, तो घट पटरूप हो जाएगा आपत्ति है उनकी व्याख्या, हम लोग ताजा संबंध वचन रट करके बोल देते हैं लेकिन ताजे शब्द का अर्थ में घुसो तो अर्थ हो जाएगा घटात्मा पटह अर्थ हो जाएगा, इसे घट अन्योन्य अभाव अभाव घट
अन्योन्या भाव का भाव क्या हो, इसलिए आप मानना पड़ेगा। घट रूप मानते हो कि नहीं मानते हो, प्रतियोगी रूप मानते हो ना। इसे यहाँ पर ही कहूँगा तादात्म्य के अभाव का अभाव क्या हो जाएगा, तादात्म्य रूप हो जाएगा। तादात्म्य मतलब तदेव आत्मा, या तत् से किसको लोगे, नाम तो लिया नहीं घटा भाव, तत् से हम लेंगे वही संसार का भाव। तो अभेद हो गया ना, अन्योन्य भाव भाव में संसार में अभेद फिर आ गया। वही समझा रहे हैं कि तदात्मनोपि निषिद्ध मानत्व तन निषेधात्म के तदात्मनि जगत प्रवेश, जिसमें तदात्मा में जगत का प्रवेश हो गया। सिद्धांत बोल रहे हैं तब से जो तो लेना पड़ेगा ना, कोई विशेष तो लिया नहीं आपने, उस तदात्मा में इसलिए क्या हो जाएगा, जगत का प्रवेश हो गया, फिर वही दोष आ गया। उसे बिन कुछ बचेगा नहीं, जैसे बिन कुछ बचा नहीं, संसार का भाव भी उसके अंदर आ गया, अलग कहाँ रह गया। इसे कहते हैं कि नहीं घट पटात्म इतने पटस्वरूपाद अन्य तदात्मा भी तस्या। यदि कोई कह दिया मान लो घट पटात्मा, जैसा भी करे संसार का भाव तदात्मा, ये तो कह रहे हैं आप, संसार का भाव क्या है, तदात्म रूप है। उसका अर्थ क्या होगा, जैसे घर किसी ने बोला, यदि होता नहीं, यदि किसी ने कहा घट पटात्मा, उसका अर्थ क्या होता है बताइए मुझे, पट स्वरूपाद अन्य नहीं किंचित, तो वह घट क्या है, पट स्वरूप से अन्य कुछ भी नहीं, यह अर्थ निकलेगा उसका, घट पट रूप है का मतलब क्या है, वह घट पट से अन्य कुछ नहीं, यह अर्थ निकला ना। इसलिए आप संसार का भाव क्या है, तदात्मा, कहने का मतलब क्या है, संसार का भाव जगत से बिन कुछ है ही नहीं, और तदात्मा क्या है, जगत, अर्थ संसार का भाव जगत से अलग कुछ भी नहीं, यह अर्थ निकलेगा। पटस्वरूपाद अन्य नहीं घट पटात्मा इतने पटस्वरूपाद अन्य तदात्मा वीत स्यात्, वीत ऐसा होता ही नहीं, इस यहाँ पर भी आपत्ति आएगी आपको। तब वो कहते यदि तू तादात्म्यम नाम अभेदात्म धर्म, यदि मान लो आप वो अर्थ नहीं करेंगे, तदेव आत्मा इति तदात्मा तस्य भाव तादात्म्यम, ऐसा अर्थ न लेकर के हम तादात्म्य को रूढ़ कर देंगे, अन्योन्य भाव को रूढ़ किया पहले, अब उसका विशेषण दिया तादात्म्य, उसे भी यौगिक नहीं मानना चाहता है, उसको भी रूढ़ रूढ़ में क्या करना, अभेद अर्थ कर दूंगा। कहते कहते यदि तू तादात्म्यम नाम अभेदात्म धर्म कश्चित दिश्यते, ऐसा कुछ यदि आप चाहना लेना चाहोगे तो भी स घटपटाद्यधिकरणतया निषिध्यते तदा संसार का भाव एव स्याद, फिर तो घटपटादि अधिकरण रूप से उसका निषेध माना जाएगा। घट पटो नाम है, यही कहना पड़े, घट पट रूपी अधिकरण नहीं है, ये घटाभाव में क्या हो रहा है, घटाभाव भूतल में भी घटाभाव भूतल रूप नहीं है, ये कहना होगा। आज ये भी आपका संसार का भाव और अन्य भाव में तब भी भेद क्या रह गया, आप घटा पटो न और घटाभावान पट में अर्थ में जो भेद समझाओ, ये दोनों अधिकरण रूप है ना, घट अन्योन्य भाव क्या है, पट रूप है, घटा भाव क्या है, पट रूप है, तो संसर्ग भाव भी अधिकरण रूप है, अन्योन्य भाव भी अधिकरण रूप हो गया, अंतर कहाँ रह गया, दोनों का प्रतियोगी भी बराबर, दोनों का अधिकरण भी बराबर, फिर अभाव की संज्ञाओं में क्यों अंतर कर रहे, प्रत्यय में भी कोई अंतर नहीं। सिद्धांत ये कहना चाहता है कि पूर्व पक्ष कहने का था अन्योन्य भाव का तादात्म्य जो प्रतियोगी है वह अन्योन्य भाव का निषेध तादात्म्य रूप होगा, अर्थात तादात्म्य जगत का धर्म है, ऐसा जो आप कह रहे थे वो नहीं हो पाएगा, क्यों, वो जगत रूप नहीं है तादात्म्य, तादात्म्य जगत का एक धर्म होगा न कि जगत रूप होगा, अर्थात जगत धर्म ही है, उसे तादात्म्य धर्म है, ये हम तादात्म्य के रूढ़ संज्ञा के रूप में लेंगे, अभेद धर्म और धर्मी का पहले अभेद वो कहना चाहता है। से तादात्म्य आत्म के जगत है का मतलब तादात्म्य रूपी धर्म से अभिन्न यह जगत है, से धर्म धर्मी भेद रहेगा, से तादात्म्य का अर्थ जगत नहीं होगा। इस तरह से तादात्म्य संसार का भाव कह दिया आपने, अर्थात तादात्म्य रूपी धर्म से अभिन्न संसार का भाव रूपा धर्मी,
ये बनेगा, तो आध्यात्म ही संसार का भाव नहीं होगा, इससे भेषित हो जाएगा हमारे मत में। धर्मधर्मी भाव से भी भेषित कर सकता हूँ तब गत नहीं हो सकता। जैसे घटत्व और घट में आपने एक को जाति माना, एक को द्रव्य माना, इसलिए भेद सिद्ध हो और उनका अभेद पूर्वक समवाय समन्वय विद्यमानता स्वीकार करते हो, यानी ऐसे यहाँ नहीं हो सकता। घटाभावत भूतलम अधिकरण है, या घटाभावान पटा तुम कह रहे हो, ये संसार का भाव के लिए आपका, और अनिर्भाव के लिए क्या बोलते हो, घट अन्योन्या भाववान पट, घट पटन कर दिया है, घट के अन्योन्या भाव वाला यह पट है, बात बराबर हो गई, बराबर नहीं हुई। जिस पट में घट का संसर्ग भाव देख रहे हो उसी पट को घट के अन्योन्य भाव वाला कह रहे हो, तो घट संसर्ग भाव वाला जो पट है वही घट अन्योन्य भाव वाला भी हुआ कि नहीं? अब बोलो, अधिकरण बराबर हुआ, प्रतियोगी बराबर, घट संसर्ग भाव का प्रतियोगी घट, घट अन्योन्य भाव का प्रतियोगी भी घट, प्रतियोगी एक, अधिकरण एक, अभाव में भेद कहाँ से आ गया? फिर एक का नाम संसर्ग भाव, दूसरा अन्योन्य भाव, तुम्हारे नामकरण करने से मान लेंगे हम? या तो प्रतियोगी भेद सा भाव भेद सिद्ध होता है, या अधिकरण भेद सा भाव भेद सिद्ध हो जाता है, या ना प्रतियोगी भेद है ना अधिकरण भेद है, अभाव भेद कहाँ से आ गया? सीधे से बात ये कह रहे हैं, तदा संसर्ग अभाव एव सस्यात्, फिर तो संसर्ग भाव या अन्योन्य भाव, अन्योन्य भाव संसर्ग भाव हो जाएगा, कोई अंतर नहीं ये दोनों में, नाम मात्र अपने फर्क पकड़ रहे हो आप, नाम मात्र में भेद का खेल चल रहा है, वस्तु तक कोई अंतर नहीं है, क्योंकि प्रतियोगी में भेद नहीं, अधिकरण में भेद नहीं, अभाव में कहाँ से भेद आ गया? तस्मात निर्विशेषण तादात्म्यंतर्भूतम जगत इति कोट्यंतर अभाव इति, इसलिए निर्विशेषण तादात्म्य के अंतर्भूत जगत है यह कोट्यंतर नहीं हो सकता, अलग अलग नहीं कर सकता तादात्म्य और जगत, जगत तादात्म्य के अंतर्गत ही जगत आ जाएगा, अन्य अंतर्गत जगत आ जाएगा, अलग नहीं कर सकते, शब्द जाल बिछाने से वस्तु भेद नहीं हो पा रहा है। अपिच इतने एक और बात एवं तर्री घटे निषिध्यमाने घटाभाव विधीयते, घटाभावे च निषिध्यमाने घट इत्यपि न स्यात्। तुम्हारे अनुसार हम चलेंगे, घट का निषेध होने पर हम क्या मानते हैं, घटाभाव का विधि मानते हैं, और घटाभाव का निषेध होने पर घट का विधि माना जा रहा था वो भी गया। आप क्या अन्योन्य भाव का निषेध होने पर अन्योन्यात्मक नहीं रहा, तादात्म्य भी नहीं रह गया, फिर क्या रह गया? तुम्हारे सिद्धांत भंग हो गए, आप ही का मानना है घटाभाव घट का यहाँ अस्तित्व निषेध कर दी जाए उसका मतलब घटाभाव है, और यदि घटाभाव की अस्तित्व का निषेध कर दिया जाए उसका अर्थ आपके अनुसार ही घट है, वो सिद्धांत भंग हो गया। अभी आप उनके मत पर उन्हीं पर पटक दिया, क्योंकि यहाँ करके आप बदल रहे हो, अन्योन्य भाव का निषेध होने पर वो अन्योन्यात्मक नहीं है कह रहे हो आप, आपके यानी घटाभाव का निषेध घटात्मक बोला था और अन्योन्य भाव का निषेध अन्योन्यात्मक बोलना चाहिए, उसका यहाँ मना कर रहे हो वहाँ मान रहे हो, तो आप ही का सिद्धांत विरोध हुआ कि नहीं हुआ? स्वगत सिद्धांत तृतीय से अविद्यमानत्वाद, और कोई तीसरा कोई चीज़ है ही नहीं, वो अन्योन्यरूपित जगत से अलग कोई तीसरा कोटि हो तो बताओ, या तादात्म्य में भी अन्य में भी जगत को हमने समर्पित कर दिखा दिया, अंतर्भूत कर दिखा दिया, उससे भी कोई तीसरी कोटि हो तो बता। भवन वा यदि तृतीय कोटि मान भी लिया जाए, यदि कोई तीसरी कोटि मान भी ले तो भी घटाभाव स्तंभो न भवति तत्रापि घटाभावत्व विशेषात्, घटाभाव स्तंभो न भवति, घटाभाव जो है स्तंभ नहीं है, यहाँ पर क्या है घटाभावत्व अविशेषात, घटाभावत्व समान है, ये घटाभाव स्तंभ नहीं है। अभी भाई हमने पट को लेकर बोले स्तंभ शब्द बोल रहे हैं, घट संसर्ग भाव वाला पट है या घट अन्योन्य भाव वाला पट है में कोई अंतर नहीं है, आप शब्द बदल रहे हैं, संसर्ग अन्योन्य शब्द घुसा रहे हैं, इसे घट
अभाव वाला स्तंभ नहीं है और घट अभाव वा अन्योन्य भाव वाला स्तंभ नहीं है कहो, दोनों बराबर ही हुआ कि नहीं हुआ। इत्यत्रापि घटाभावत्व विशेषात् विशेषांतर अनिर्वचनाच्च घटस्तंभात्मा इत्येव उक्तम स्यात्। फिर तो वहाँ विशेषणांतर आपने नहीं दिया, कथन नहीं किया है, विशेषांतर अनिर्वचनाच्च आपको भी वहाँ पर घटस्तंभात्मा मानना ही पड़ेगा। आपके सिद्धांत के अनुसार आपको स्तंभ घट रूप मानना पड़ेगा। तो आपका दिया हुआ हमारे खिलाफ दृष्टांत दे रहे थे, दृष्टांत आपके सर पर पड़ गया। आपको मानना पड़ेगा घट स्तंभात्मक है, स्तंभ घटात्मक है आपके सिद्धांत के अनुसार। आप संतोष दूर करो उसको, दूर नहीं कर पाएंगे, तीसरी कोटी मिलेगी नहीं आप। यदि मिल भी जाए वहाँ विशेषण के अंदर क्या व्याख्यान करना चाह रहे हैं, कहते वहाँ भी घटाभावत्व से अलग कोई विशेष कथन आप करना चाहो तो कथन करके दिखाओ। अन्य भावत कहो घटाभावत को बात एक ही बना, केवल घट पर विशेषण आपने यहाँ जोड़ा, वो अन्य शब्द था। इसे विशेषांतर अनिर्वचनात् घट स्तंभात्म से तत्प्रसंग से त्वयि निपते, तुम्हारा जो प्रसंग तेरे खोपड़ी पर पड़ गया, ले भाई आप समाधान करते रहो। संसर्ग अन्योन्य भाव वैचित्र आदाय ही सपरिहार्य, और आपके पास एक ही रास्ता है, संसर्ग अन्योन्य भाव में वैचित्रता पैदा करेंगे तब यह परिहार हो सकता है। सै वचन न अद्याप्य विवतिष्ठते, है ना, अभी तक आपने संसर्गाभाव और अन्योन्य भाव में अंतर सिद्ध नहीं कर पाए हो। अतः पूर्वोक्त हमारे सारे दोष अतिव्याप्ति अव्याप्ति वगैरह अनवस्था तक जो दिया गया था सारे दोष तेरे सर पर वैसे के वैसे है, एक से भी नहीं मुक्त हो पाए। भिन्नता विलक्षणता लाना पड़ेगा ना, दोनों अभाव में क्या विलक्षणता सिद्ध करोगे, शब्द में कोई अंतर नहीं पड़ रहा। घटा भावत भूतलम संसर्गाभाव में भी बोलोगे, घटा भावत भूतलम अन्योन्य भाव में भी बोलोगे, प्रतियोगी एक अधिकरण एक विषय एक, कहाँ से अंतर हो गया प्रतीति में। जब तक प्रतीतिगत वैचित्रता दिखाओगे नहीं तब तक नहीं माना जा सकता, क्योंकि सकल अभाव अधिकरण रूप है, अभावों को अधिकरण रूप माना जाता है, चाहे अत्यंता भाव चाहे अन्योन्य भाव कोई भी हो। घटा पटो ना को व्याख्या करो ना, मैं पूछ रहा हूँ ना, घटा भावत पटो ये तो कहोगे, घटा भाववान पटह ये तो कहना पड़ेगा, क्योंकि पट में घटत्व नहीं है, इसका मतलब है घट नहीं है, अरे घटा भाव वाला है, घटत्व भाव वाला मतलब घटा भाव वाला हुआ। धर्मधर्मी अभेद करते तो नहीं कहा अभेद करो घट धर्मधर्मी का, तो आपकी व्याख्या घटा भाव वाला नहीं है यही अर्थ होगा, फर्क तो कुछ पड़ा नहीं। इसे कहते वाक्य प्रयोग के साथ प्रतीति क्या है वो मुख्य है ना, प्रतीति में अंतर दिखाओ, विषय में क्या अंतर, उस ज्ञानगत विषय में कोई अंतर नहीं। इतने यहाँ पर प्रथमांत प्रयोग हो गया है कि नहीं, घटा पटो न समानाधिकरण प्रयोग हो गया, वहाँ पर घटा भाववान के मत प्रयोग कर दिया है वाक्य में, लेकिन इसकी भी व्याख्या करेंगे तो यही अर्थ निकलेगा घटा भाववान पटा यही अर्थ निकलेगा। इसे अगर घट संसर्गा भाववान भूतलम घट अन्योन्य भाववान पटा ये कहना पड़ेगा आपको, तब हम पूछो संसर्ग अन्योन्य में अंतर क्या सिद्ध करूँ, तो पहले अभी तो सिद्ध नहीं कर पाए। अतएव प्रतीति बलात् अन्यत्येव वैधर्म्यम् अनयोर उपेयम् इत्यपि निरस्ता। यदि कहे जहाँ प्रतियोगी और अभाव दोनों में परस्पर विरोध हो वहाँ पर अभाव का निषेध प्रतियोगी की विधि के लिए ही हुआ करता है। प्रतियोगी और अभाव दोनों में परस्पर विरोध है, मैंने घट और घटा अभाव दोनों में परस्पर विरोध है, वहाँ अभाव का निषेध करने से वहाँ प्रतियोगी की विधि होती है, मैंने घटाभाव का निषेध करो मैंने घटाभाव का अभाव होने से घट माना जाएगा, जहाँ विरोध है, जहाँ विरोध नहीं मानी। जैसे घट अन्योन्य भाव में फर्क आ गया अभी कि घट अन्योन्य भाव का प्रतियोगी है घट और घट अन्योन्य भाव रूपा जो पट, ये परस्पर विरोधी नहीं है,
भाई जहाँ घट नहीं है वहाँ भी पट रहेगा, जहाँ घट है वहाँ भी पट रहने में कोई आपत्ति नहीं ना, अन्य निभाव स्थल में। लेकिन घट जहाँ है वहाँ घटाभाव नहीं हो सकता, घटाभाव जहाँ पर हमारा घट नहीं हो सकता। संसर्ग भाव के नियम है अनियोगी और प्रतियोगी विरोधी होते हैं और यह अन्योन्य भाव में नहीं है, इस तरह से भेद कर दूंगा। प्रतीति बलात्, प्रतीति क्या है यहाँ पर, एक में हम क्या देख रहे हैं प्रतियोगी और अभाव विरोधी देख रहा हूँ, एक के अनुपर दूसरे नहीं हो सकता, और दूसरे प्रतियोगी और अभाव में हम विरोध नहीं देख रहे हैं, इसे दोनों ये सह अस्तित्व वाले हैं, घट और पट दोनों सह अस्तित्व वाले हैं और घट घटाभाव सह अस्तित्व वाले नहीं है। यह अंतर है संसर्ग और अन्योन्य भाव में। यह भी आप अतएव निरस्तम, पूर्वोक्त युक्तियों से यह भी निरस्त हो गया, क्योंकि अभावाभाव प्रतियोगी रूप होता है वहीं पर जहाँ संसर्ग अभाव माना जाता है, और अभाव प्रतियोगी नहीं होता है जहाँ अन्योन्य भाव माना जाएगा। ये व्यवस्था देना चाह रहा है वह भी व्यवस्था नहीं हो सकता, क्योंकि अन्योन्य भाव स्थल में अभाव और प्रतियोगी एक अधिकरण में रहने से विरोध नहीं होता, अभाव और प्रतियोगी दोनों एक अधिकरण में तो विरोध नहीं है। भाई कपड़े पर घटा रख दो या घड़े पर कपड़ा रख डाल दो तो भी घट बड़े भिन्न ज्ञान तो होगा कि ना, एक ही देश में एक ही काल में दोनों का सह अस्तित्व में आपत्ति नहीं है, घट अन्योन्य भाव और पट का, और पट अन्योन्य भाव और घट का, क्योंकि वहाँ जो प्रतियोगी है घट और अनियोगी है पट, दोनों सह अवस्थित हो सकते हैं। इन घटाभाव भूतलम में ये नहीं बन पाएगा, ये घट और घटाभाव विरोधी हैं, जिस भूतल में हम घटाभाव देख रहे हैं वहीं घट नहीं रह सकता, जैसे जिस पटाभाव पट में हम घट अन्योन्य भाव देख रहे थे वहीं घट भी था, घट अन्योन्य भाव जिस पट में है वहीं घट भी है, विरोध नहीं ना। लेकिन भूतल में जहाँ घटाभाव देख रहा हूँ वहाँ घट नहीं हो सकता, ये अंतर हो गया दोनों प्रतीति में, घटाभाव भूतल में कर लो ये पूर्व पक्ष का, तब सिद्धांत के देह नहीं हो सकता है। क्यों इतने भी निरस्त, क्यों प्रतिषेध प्रतिषेध्य विरोध ही प्रकार विशेष व्यवस्था निरुक्त शक्ति अविशेषेण एक निषेधे अन्य विधि द्रव्यम भवत अन्योन्य भाव निषेधे अपनी अन्योन्य विधेय स्यात्। तो सिद्धांत कहते देखो अत्यंत अभाव स्थल में अभाव अभाव प्रतियोगी रूप होता है और अन्योन्य भाव स्थल में नहीं होता है, यह मानने की इस व्यवस्था में इन अभावों के निर्वचन के बिना यह संभव नहीं है। मैं पहले अभाव का निर्वचन करो, शब्द जाल प्रतीति अनुभव ठीक है, लेकिन इनका लक्षण बनाना पड़ेगा ना, लक्षण के द्वारा भेद को दिखाओ मुझे, यहाँ का प्रतियोगी और वहाँ के प्रतियोगी में फर्क है, यह प्रतियोगिगत अंतर जो वैचित्र्य है उसको लक्षण में घट डालो ना तुम, तब विचार करेंगे ना। विशेषण दो प्रतियोगी का, भाई तादात्म्य प्रतियोगिता अभाव अन्योन्य भाव का और संसर्ग प्रतियोगिता अभाव अन्योन्य संसर्ग अभाव कह दिया ठीक है, और इन अभाव में जो संसर्ग प्रतियोगी जो विशेषण दिया प्रतियोगी, इनके भेद की व्याख्या करो तब जगह व्यवस्था बनेगी, इस प्रतीति का भेद माना जा सकता है, नहीं तो नहीं मान सकते। तो वही कह रहा है कि प्रकार विशेष व्यवस्था अनिरुक्ति, प्रकार विशेष की व्यवस्था का आप जब तक निरुक्ति नहीं करते हैं, निरुक्ति अशक्त है मैंने अनिरुक्ति निर्वचन करने का शक्ति है नहीं इन शब्दों में, तो अनिरुक्ति कहो निरुक्ति अशक्त है अविशेषेण, तब अविशेष रूप से लूंगा। निषेध और निषेध, निषेध और निषेध का विरोध होने पर प्रकार विशेष में अंतर होता है, यह व्यवस्था देने के लिए आपको निर्वचन करना पड़ेगा, और निर्वचन की सामर्थ्य न होने से अविशेष मानना पड़ेगा उन प्रतियोगियों को। सामान्य मान लेंगे तो एक निषेध है अन्य विधि द्रव्यम, तब एक का निषेध होने पर दूसरे की विधि आपको अवश्य मानना पड़ेगा, जैसे घटा भाव का निषेध कर दो घट मानना पड़ेगा, और घट का निषेध करो घटा भाव को मानना पड़ता है, ऐसे यह भी मानना पड़ेगा अन्योन्य भाव निषेध अपनी
अन्योन्य विधेय स्यात्। जब अन्योन्य अभाव का निषेध करोगे अन्योन्य का विधि माननी ही पड़ेगी, आप रूढ़ कह करके बच नहीं सकते यहाँ। क्यों? रूढ़ यदि है तो लक्षण भेद करो ना, और लक्षण भेद नहीं कर रहे हो तो प्रतीति भेद कहते रहो, ये काम चलेगा नहीं। प्रतीति भेद हम तो कहे प्रतीति भ्रम है वो तुम्हारा, तब क्या होगा? प्रतीति भेद तुम जो कह रहे हो हम उसको प्रतीति भ्रम कह देंगे, क्या जवाब है आपके पास? सिद्ध करो भ्रम नहीं है, असिद्ध कर फिर लक्षण में जाना पड़ेगा उसको, लक्षण किए बिना तो सिद्ध नहीं कर पाएगा। और अब तो संसार का और दोनों के लक्षण भेद कर नहीं पाए हो ममचा, अब वो कहेगा चलो हम तो हार गए, हम तो भेद नहीं सिद्ध कर पा रहे, आप वेदांत के सिद्ध करोगे? ये जवाब नहीं दे रहे, हम खंडन खंडन वाले भाई वितंडी है, हमसे नहीं पूछ सकते, ये नहीं बोल रहे, जवाब दे रहे हैं यहाँ पर। अरे हम तो अनिर्वचनीयवादी हैं, हम क्यों निर्वचन करेंगे तुम्हारे अभावों का लक्षण, हम तो अनिर्वचनीयवादी हैं। आप निर्वचनवादी हो ना, आप निर्वचन कीजिए, संसार का वारण दोनों का अलग अलग निर्वचन करके फर्क दिखाइए, हमसे मजबूर इन दोनों का फर्क कैसे, तो हम फर्क मानेंगे ही नहीं, हमारे यहाँ है ही नहीं मिथ्या है, हम तो अनिर्वचनीयवादी हैं, हम क्यों निर्वचन करने चाहते हैं? कहते आप क्यों नहीं निर्वचन करोगे? क्यों ना सदरूप है ना सदरूप है तुम्हारे, ये सब अभाव भाव अभाव सारा जगत, तो व्याख्या क्या करो, निर्वचन क्या करूँगा? कि सदरूप निर्वचन नहीं हो सकता, असदरूप निर्वचन नहीं हो सकता, से निर्वचन ही जब नहीं है उसका, निर्वचन ही जब है तो हमसे निर्वचन का प्रश्न कहाँ से उठा रहे हैं? ये जवाब देख समाधान